Hello students, dear students, let's continue our revision of chapter first in this video. Previously, we have studied about some topics of this chapter. Now, I'm going to explain the remaining ones of this chapter in this video. Okay, students, in a previous video, we have studied about the many topics in which we have seen the physical state of matter, how the matter are divided into the different form. There are solid, liquid and gases. We have seen the difference between the solid, liquid and gases. We have studied their properties and we have studied their comparison also. Okay, and we have seen the interchange of the physical state of matter, in which we have seen that how the solid convert into liquid and liquid convert into gases, and they again come into that state also. So in that point, what we have studied, we have seen that the solid change into the liquid and liquid change into the gases. Okay, how they change in this form? When we heat the liquid, the solid particle move apart and they convert into the liquid state. Okay, and the process is known as the melting. What is known as melting? इस process को हमने क्या बोला? Melting. And the temperature at which the substance, the solid state of substance start to convert into liquid. वो state matter की जिसमें वो क्या होते हैं? Start होते हैं, किसमें convert होना? Liquid में. उस point को हम क्या बोलते हैं? That particular temperature is known as the melting point of that substance. That is denoted by MT. Okay. When the liquid heated, they convert into the gaseous particle, because by heated the the motion of particles start there and the particle move apart, and because of that they are convert into the gaseous form, and that process is known as the boiling. इसको हम क्या बोल सकते हैं? Boiling. And this is a vapor form of substance, so you can say that is known as the वेपोराइजेशन प्रोसेस ऑल्सो. इसको वेपोरेशन भी हम बोल सकते हैं. ठीक है, तो द पॉइंट द टेम्परेचर एट विच द लिक्विड स्टेट ऑफ मेटल स्टार्ट टू वेपोरेट या स्टार्ट टू बॉयल इज नोन एज द बॉइलिंग पॉइंट. ये कुछ दो पॉइंट हैं जो हमने देखे, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट होता क्या है. गॉट इट? वेन अनदर सो दीज आर नोन एज द मेल्टिंग एंड बॉइलिंग वेन दे आर कूल डाउन, है ना. When the temperature decreases of the gaseous particle, they come closer and they convert into a liquid form. And that process is known as a condensation. We have studied earlier in that topic. And when the liquid are cooled, then they are convert into the solid form. That is known as the freezing. इसको अपन क्या बोल सकते हैं? Freezing. And freezing के साथ साथ हम इसको क्या बोल सकते हैं? सोलिडिफिकेशन. सोलिड में कन्वर्ट होने को क्या बोलते हैं? सोलिडिफिकेशन प्रोसेस भी हम इसको बोल सकते हैं. सो दीज आर द इंटरचेंज ऑफ दीज थ्री स्टेट ऑफ मैटर. वन अनदर थिंग इज देयर, द सोलिड डायरेक्टली चेंज इन टू द गैसेज विदाउट कन्वर्टिंग इन टू द लिक्विड फॉर्म, और यू कैन से विदाउट कमिंग इन टू द लिक्विड स्टेट. बिना लिक्विड स्टेट में आए वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? डायरेक्टली गैसेज में कन्वर्ट हो जाते हैं. मीन्स the solid directly change into the gases and the gases again can change into the solid. The process of converting solid directly into the gases is known as the sublimation. क्या बोलते हैं इस process को? Sublimation. Okay, and the substance are known as the sublime substance. इन substance को जिनमें ये process होता है उनको बोलते हैं सबलाइम सब्सटेंस. जिसके एग्जांपल हमने देखे थे, आयोडीन है हमारे पास, अमोनियम क्लोराइड है हमारे पास, कैम्फर है हमारे पास, ठीक है, नेफ्थेलीन बोल है, नेफ्थेलीन बोल है, ठीक है. ये कुछ एग्जांपल हैं जिसमें क्या होता है, दे डायरेक्टली कन्वर्ट इनटू द गैसेस फॉर्म. और यू हैव सीन इन द विंटर सीजन व्हेन इन द समर सीजन व्हेन विंटर सीजन व्हेन वी पुट आवर टेक आउट आवर
woolen clothes from the boxes, we feel some smell of some substance which we put to before putting into the boxes. We put the naphthalene ball before putting them into the boxes. Winter season जब चला जाता है उसके बाद हम उसको अंदर रखते हैं और फिर से हम winter season में उसको निकालते हैं तो smell feel होती है because we put the naphthalene ball inside it and after that we feel their fragrance also. There is no liquid amount is remaining there in the boxes, means that naphthalene ball directly convert into the gases form, or directly gases form में convert हो चुकी होती है, ठीक है? And the gases particle can convert into the solid state. इसके लिए हम एक activity है, वो करके देख सकते हैं. इसमें क्या करेंगे, हम एक burner लेंगे और उसके ऊपर हम क्या रखेंगे, china dish रखेंगे. china dish क्या होती है, china clay से बना हुआ एक porcelain का एक container होता है, तो उसको चाइना, उसको चाइना डिश बोल देते हैं. उसके अंदर रखेंगे वो, उस पर हीट का ज़्यादा इफेक्ट, मीन्स वो हीट से क्रैक नहीं होती, ख़राब नहीं होती है. तो इसके अंदर हम क्या रखेंगे, वी पुट द सम अमाउंट ऑफ केमिकल सॉल्ट दैट इज़ द अमोनियम क्लोराइड. अमोनियम क्लोराइड सॉलिड फॉर्म में हम इसके ऊपर रखेंगे एंड वी पुट द कीप ऑन इट बाई कवरिंग दैट सॉलिड इन दैट पर्टिकुलर चाइना डिश. इस चाइना डिश में हम क्या कर देंगे, कीप को उल्टा करके अपराउट डाउन करके उसको रख देंगे और इसका जो ओपनिंग है इसको हम किसे कर देंगे, कवर्ड विद द कॉटन क्लॉथ्स. नाउ वी प्रोवाइड द हीट टू द कंटेनर. द अमोनियम क्लोराइड स्टार्ट टू वेपोरेट एंड मूव इन अपवर्ड डायरेक्शन एंड बिकॉज देर इज अ नो स्पेस टू एस्केप द दैट गैसेस सो दे आर स्टिक ऑन द wall of that container. They are collected here and when we push out and put out the fire from the that container, after some time we can take the solid amount of ammonium chloride on the surface of funnel. Funnel की surface पे हमें क्या मिल जाएगी, यहाँ पे ammonium chloride है वो चिपका हुआ मिल जाएगा जिसको हम देख सकते हैं. अपन उंगली से उसको करेंगे तो वो white foam, whitish powder है, वो वापस उसी form में आ रहा है. Means liquid कोई state नहीं थी, no drops are there, only solid form हमारे पास है. तो वो वेपोरेट हुआ था और वेपोरेट होके ठंडा होके किस फॉर्म में आ गया, सॉलिड में वापस आ गया. तो दिस प्रोसेस को हम बोलते हैं द गैसेस पार्टिकल डिपॉजिट ऑन ईच अदर. सो डिपोजिशन द प्रोसेस इज नोन एज द डिपोजिशन. द पर्टिकुलर प्रोसेस इफ यू वॉन्ट टू एक्सप्लेन अबाउट दिस कन्वर्जन यू कैन से द डिपोजिशन. अदरवाइज इफ यू से दैट इज द सब्लिमेशन प्रोसेस दैट इज ऑल्सो राइट हेयर यू कैन से दैट इज द सब्लिमेशन. तो ये इंटरचेंज होना डायरेक्टली सॉलिड इंटू गैसेज एंड गैसेज इंटू सॉलिड विदाउट कमिंग इंटू द लिक्विड स्टेट, तो ये हो सकता है. लेकिन अपन डिपोजिशन अगर बोलते हैं तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा इसको एक्सप्लेन करने के लिए. आई होप यू अंडरस्टैंड. नाउ लेट्स सी स्टूडेंट्स the effect of the change of state of matter depend on to the two factors. दो factor पर depend करेगी, एक तो temperature पर, pressure में. temperature में हमने देखा when we heat the substance they convert into their they change their physical state and हम क्या करते हैं उसको ठंडा करते हैं तो भी वो अपनी स्टेट को चेंज कर देते हैं. temperature में एक और point देखा था अपन ने, एक देखा अपने latent heat. The amount of heat which is supplied to change the physical state of matter, वो amount of heat होती है जो physical state को, यानी कि solid से liquid और liquid से gases में जब change होते हैं तो उनके लिए कुछ amount of heat है वो उनके state में change करने में काम में आ जाती है, जो दिखाई नहीं देती and it will not rise or decrease the temperature of any substance. ना वो इसका टेम्परेचर डाउन कर रही है या उसका बढ़ा रही है या उसका कम कर रही है इसका बढ़ा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है. दैट इज़ यूज टू कन्वर्ट द फिजिकल स्टेट ओनली. सो वो यूज अप हो चुकी होती है, वो काम में आ चुकी होती है, इसलिए वो क्या कहलाती है, हिडन हीट. उसको क्या बोल सकते हैं अपन, हिडन हीट भी कहलाती है. तो दैट इज़ नोन एज द लेटेंट हीट. इस हीट को बोलते हैं लेटेंट हीट. अब ये लेटेंट हीट दो तरह से अपन इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं. कैसे, द when the solid change into the liquid, जब हम solid को किस में change कर रहे हैं, liquid में. when the solid change into the liquid, जब solid किस में change हो रहा है, liquid में change हो रहा है, तो the particular amount of heat, okay, the particular amount of heat या specific latent heat of उसको हम बोलेंगे the amount of heat which is required to change the 1 kilogram of solid into the
लिक्विड है ना, इनटू द लिक्विड. सो दैट इज नोन एज द मीन्स 1 किलोग्राम ऑफ सॉलिड कन्वर्ट इनटू द लिक्विड फॉर्म. सॉलिड को किसमें, लिक्विड है ना. तो द अमाउंट, द पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ हीट, वो जो अमाउंट ऑफ हीट होती है स्पेसिफिक हीट है ना, इसको हम क्या बोलेंगे, स्पेसिफिक हीट भी बोल सकते हैं. कि इतनी ही चाहिए 1 किलोग्राम को चेंज करने के लिए, किसमें, लिक्विड में चेंज करने के लिए. दैट इज नोन एज द लेटेंट हीट ऑफ, बिकॉज सॉलिड चेंज इनटू लिक्विड, सो दिस इज द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. क्या कहलाएगी ये, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, इसको हम बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. कि फ्यूज हो जाता है वो और किस में कन्वर्ट हो जाता है, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है. ओके, सो दिस इज नोन एज द लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन. और एक और कहलाती है, अगर हम लिक्विड को तो इसमें चेंज कर देते हैं, सॉरी गैसेस में या वेपर में, तो हम क्या बोलेंगे, क्योंकि ये वेपर है तो ये कहलाएगी द अमाउंट ऑफ हीट विच इज रिक्वायर्ड टू चेंज द 1 किलोग्राम ऑफ लिक्विड. 1 किलोग्राम ऑफ लिक्विड को किस में चेंज कर रहा है, गैसेस में, इसे कहलाती है लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन. वेपोराइजेशन इसको क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट ऑफ वेपोरेशन या वेपोराइजेशन. क्लियर. सो दिस इज अबाउट द लेटेंट हीट विच वी हैव डन इन दिस चैप्टर अर्लियर ऑल्सो. ओके, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक विच इज गिवन इन दिस चैप्टर दैट इज द वेपोरेशन मेथड है ना. वेपोरेशन क्या है, वेपोरेशन इज अ नेचुरल फिनोमिना. ये एक नेचुरल फिनोमिना है विच हैपन इन द नेचर, जो अपने आप ही नेचर में होता रहता है. या हम ये बोलना चाहें, वेपोरेशन इज अ फिनोमिना इन विच द लिक्विड चेंज इन टू द वेपर बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट. वो उसके बॉइलिंग पॉइंट से नीचे ही लिक्विड किस में चेंज हो जाए, वेपर में चेंज हो जाए, तो उसको क्या बोलते हैं, वेपोरेशन. मतलब हम उसको गर्म नहीं कर रहे, ऐसे ही मान लो किसी ओशन में पानी है या कहीं भी पानी भरा हुआ है या कुछ भी लिक्विड है, वो अपने आप ही धीरे धीरे नॉर्मल टेम्परेचर पे भी क्या हो रहा है, वो वेपोरेट हो रहा है, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है. तो इसको बोलेंगे अपन वेपोरेशन प्रोसेस बोल देते हैं हम इसको, जो किससे हो रहा है, सनलाइट से भी हो रहा है. तो सन की हीट से भी क्या आ रही है, रेज आ रही है, स्टार्ट टू वेपोरेट बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट, बिलो द बॉइलिंग पॉइंट है ना, बिलो द बिलो द बॉइलिंग पॉइंट. बॉइलिंग पॉइंट से भी नीचे के टेम्परेचर पे ही अगर ऐसा प्रोसेस होता है तो इसको क्या बोल देते हैं अपन, वेपोरेशन बोल देते हैं. ठीक है, अब वेपोरेशन को जो इफेक्ट करने वाले फैक्टर हैं वो 4 हैं. कौन कौन सा, वेपोरेशन की स्पीड कम या ज़्यादा, या रेट ऑफ वेपोरेशन का कम या ज़्यादा होना किस पे डिपेंड करता है, इसके लिए 4 फैक्टर हैं जिनके ऊपर ये डिपेंड करता है. नंबर 1 टेम्परेचर, टेम्परेचर. नंबर 2, नंबर 2 ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी. नंबर 3 सरफेस एरिया, सरफेस एरिया. एंड नंबर 4 इज अ विंड स्पीड. ओके, इन चारों फैक्टर पे क्या करता है, डिपेंड कर रहा है, डिपेंड करता है. कैसे, ये हम पहले भी देख चुके हैं, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे 1 by 1. व्हेन वी इंक्रीज द टेम्परेचर, व्हेन वी इंक्रीज द टेम्परेचर ऑब्वियसली द रेट ऑफ वेपोरेशन विल बी इंक्रीज. यानी कि रेट ऑफ वेपोरेशन क्या है, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शन, रेट ऑफ वेपोरेशन या वेपोराइजेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शन. अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेट ऑफ वेपोरेशन भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी. ऑब्वियसली वो तो नॉर्मल टेम्परेचर पे हो रहा है, टेम्परेचर और बढ़ा रहे हैं तो ऑब्वियसली वेपोरेशन फास्ट हो जाएगा. तो ये डायरेक्टली इसमें इसके प्रोपोर्शनल है ना. अब हम बात करते हैं सरफेस एरिया. सरफेस एरिया जितना बड़ा होगा, अगर इतने बड़े एरिया में पानी भरा हुआ है तो रेट ऑफ वेपोरेशन क्या है, ज़्यादा होगी. और अगर वो ही पानी किसमें है, छोटे एरिया में है, तो रेट ऑफ वेपोरेशन क्या होगा, कम. क्योंकि वो पानी कम एरिया में है तो सरफेस एरिया कम है, तो जो वेपोरेशन के लिए, जो उसके लिए या उसको हीट मिलने के लिए, टेम्परेचर मिलने के लिए, या एयर का जो इफेक्ट होने के लिए, इसको जगह कम मिल रही है ना, तो जिसकी वजह से क्या होगा, जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ही रेट ऑफ वेपोरेशन क्या होगी, ज़्यादा. मतलब सरफेस एरिया बढ़ा तो रेट ऑफ वेपोरेशन भी ज़्यादा, और सरफेस एरिया कम तो रेट ऑफ वेपोरेशन भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी.
ये एक्टिविटी करके देख सकते हैं। एक हम ग्लास में पानी लें और उतनी ही अमाउंट में पानी एक अपन किस में लें, किसी भी सॉस पैन के अंदर डाल के रखते हैं और 2 or 3 hours के बाद हम उसको मेजर करके देखते हैं, तो ऑब्वियसली हमें जो किसके अंदर ग्लास के अंदर अमाउंट है वो ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि उसमें वेपोरेशन कम हो पाया है क्योंकि सरफेस एरिया कम था और जिसमें सॉस पैन है उसका एरिया ब्रॉड था, तो ऑब्वियसली रेट ऑफ वेपोरेशन ज़्यादा हो रही पूरे एरिया के अंदर, तो उसमें अमाउंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये हम ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इसकी विंड स्पीड, जितने ज़्यादा तेज ऑब्वियसली व्हेन वी वांट टू ड्राई आवर क्लोथ्स, वेट क्लोथ्स को हम अगर रख देते हैं तो जल्दी सुखाना होता तो हम क्या करते हैं पंखे के नीचे या तेज हवा चल रही होती है जल्दी सूख जाते हैं, तो हम धूप के साथ साथ हवा भी चलती है तो जल्दी वेपोरेशन हो जाता है, द वॉटर गोज वेपोरेट फ्रॉम द क्लोथ्स एंड दे बिकम ड्राई, वो ड्राई हो जाते हैं उसमें से निकल जाता है। तो रेट ऑफ वेपोरेशन है विंड स्पीड, जितनी ज़्यादा तेज होगी हमारी जितनी ज़्यादा तेज चलेंगी रेट ऑफ वेपोरेशन भी क्या होगा उतना ही तेज होगा, तो ये भी डायरेक्टली क्या है इसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ठीक है। और विंड स्पीड जितनी कम होगी उतना धीरे धीरे कोई भी चीज़ सूखेगी, वी नो अबाउट दैट, जितना भी अपने को पता है वेपोरेशन का ये प्रोसेस है ये ऐसे ही होता है, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या देखते हैं, अनदर पॉइंट विच इज लेफ्ट है जो मैंने पहले बीच में छोड़ दिया था, ह्यूमिडिटी की बात करते हैं। ह्यूमिडिटी मतलब द अमाउंट ऑफ वाटर प्रेजेंट इन टू द एयर, एयर के अंदर वाटर का जो अमाउंट होता है वो कहलाते हैं ह्यूमिडिटी। अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में क्लाइमेटिक कंडीशन में क्या है ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो उसको वेपोरेट होने के लिए वेपोरेशन की रेट क्या होगी, धीरे होगी, क्योंकि उतना पानी वेपोरेट होगा तो उसमें क्या होगा भाई पानी है तो पानी धीरे धीरे ज़्यादा अमाउंट हो गया तो धीरे धीरे वेपोरेट होगा, तो रेट ऑफ वेपोरेशन है वो कम होगी। और अगर ह्यूमिडिटी कम है तो ऑब्वियसली रेट ऑफ वेपोरेशन वो जल्दी सूख जाएगा ऑब्वियसली, है ना, तो रेट ऑफ वेपोरेशन क्या हो जाएगी ज़्यादा हो जाएगी, मतलब जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा रेट ऑफ वेपोरेशन कम, और रेट ऑफ जहाँ पे ह्यूमिडिटी कम वहाँ पे रेट ऑफ वेपोरेशन ज़्यादा, तो ये क्या होता है इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि उल्टा होता है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी रेट ऑफ वेपोरेशन कम होगा, ह्यूमिडिटी कम होगी तो रेट ऑफ वेपोरेशन क्या होगा ज़्यादा होगा। तो इसको मैंने इस फॉर्म में लिखा है 1/rate of evaporation मीन्स ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, बाकी सारे डायरेक्ट इफेक्ट होता है उसका, अगर वो बढ़ेंगे तो वो भी बढ़ेगा, वो घटेंगे तो वो भी घट जाएगा। सो दिस इज अबाउट द इफेक्ट ऑफ द फैक्टर ऑन वेपोरेशन, वेपोरेशन में जो इफेक्ट हैं वो देखते हैं, जिनके रीजन बेस्ड क्वेश्चन अपन ऑलरेडी कर भी चुके हैं, ठीक है।